अलैक्म दोस्तों। तो यार ये हमारा फिशर बैठा हुआ है और एक केज के अंदर हमारा अल्बाइनो है। ये रहा नेट हमारे पास और अब हम इसे पकड़ते हैं और अब हमने इसे बाहर निकाला और इसके हम पर वगैरह चेक कर लेते हैं। ओके हैं तो इसे केज में फिर हम छोड़ देते हैं। तो आप पर तो यार इसके ओके हैं। अब इसे लेके चलते हैं केज के अंदर। और ये गया हमारा फिशर। दीवार में ना बाजे, बाकी खैर ओ बच गई। तो यार अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।